का दोस्त हकीम शाहिद। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। मैं आपके पास जो देसी फार्मूले लेकर आता हूँ आप भी इस्तेमाल करते होंगे और उम्मीद है कि आप औरों को भी बताते होंगे, उनको भी फ़ायदा पहुँचता होगा। आपके लिए मैं एक देसी फार्मूला खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, सांस लेने में आपको बार बार रात भर नहीं सो पाते, बच्चों को खांसी हो या बड़ों को हो, घर में किसी को भी खांसी हो, मैं आपके लिए एक घर में जो हर वक्त मौजूद रहती है छोटा सा एक फार्मूला लेकर आया हूँ और उम्मीद है कि आपको मेरी इस दवाई को इस्तेमाल करेंगे और आपको फ़ायदा पहुँचेगा। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा औरों को भी बताना जिससे कि फ़ायदा पहुँचे। हमारी दवाई है, ये शहद है, असली शहद, और ये बादाम है। 100 ग्राम बादाम लेकर और 30 ग्राम शिया मिर्च, ज़रूरी नहीं कि दखनी मिर्च लेनी दोस्तों, शिया मिर्च भी ले सकते हैं, और थोड़ा सा 25 ग्राम 30 ग्राम अदरक लेकर पहले शिया मिर्च और बादाम, पहले शिया मिर्च का पाउडर बना लीजिए, फिर बादाम को इसमें बिल्कुल बारीक कर लीजिए और इसकी भी चटनी बना लीजिए। जब ये बन के तैयार हो जा तो उसके बाद आप शहद ले लीजिए, इनको मिक्सचर कर लीजिए। जब आपका ये मिक्सचर हो जाएगा, बड़ा आदमी है, आधा चम्मच सुबह, आधा शाम और आधा दोपहर निवाए पानी से आप ले सकते हैं, ताजे पानी से। छोटा बच्चा है उसको आधी चम्मच से आधी, और ऊपर से उसको निवाया पानी पिला दीजिए। आपको, मुझे उम्मीद है आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा होगा। आपको फ़ायदा होगा तो आप और को भी बताएंगे। शब्बा खैर।